प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के विजन और उनकी कही हुई बात कि हर गरीब को घर मिलेगा, उसको काम करते हुए उस विषय के लिए हम दिन रात काम कर रहे हैं। दिल्ली की मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता के अपने विधानसभा क्षेत्र शालीमार बाग के शालीमार गांव में मातम पसरा हुआ है, क्योंकि यहां पर बुलडोजर चलने की तारीख तय हो गई है। हम लोग पता न कौन गलती करे, कौन गलती की सजा ये दे रही है। हम लोगों को तो यही लग रहा है कि बस मौत आए तो मर जाए। मैं अपनी जिंदगी दे दूंगी, मेरे बच्चों को बख्श दे, मैं अपनी जिंदगी दे दूंगी। रेखा गुप्ता, मैं तुमसे हाथ जोड़ती हूँ।